किसी ने ठीक ही कहा है, किसी ने ठीक ही कहा है, माँ की दुआ कभी ढाली नहीं जाती, दुआ कभी ढाली नहीं जाती, माँ की बद्दुआ कभी खाली नहीं जाती। एक माँ मेहनत मजदूरी बर्तन मांज के 4 बच्चों का पेट पाल लेती है, लेकिन आज के डेट में 4 बच्चों से एक माँ पाली जाती है।